आपने कभी सोचा है कि जब हमें छींक आती है तो हमारी आंखें बंद क्यों हो जाती हैं? इसका क्या देना है छींक से? जब हमारे नाक में परफ्यूम मिट्टी घुस जाती है, हमारा ब्रेन अलर्ट हो जाता है। दिमाग कहता है चीज़ें जिस्म को नुकसान दे सकती है, इन्हें बाहर निकालो। तो फिर हमें छींक आती है ताकि वो हमारे नुकसानदेह पार्टिकल्स को बाहर निकाल सके। आप सोच रहे होंगे कि हमें छींक आती है तो उसके साथ जो पार्टिकल्स होते हैं वो हमारी आंखों में ना जाए, इसीलिए हम आँख बंद करते हैं। इसीलिए अल्लाह ताला ने बोला है कि हमें छींक मारने के बाद अल्हम्दुलिल्लाह ज़रूर कहना चाहिए।